गाइस तो ये मेरा सिस्टम है, मैं इसको टर्न ऑन करने जा रहा हूँ। आप सुन सकते हैं इसकी फ़ैन में से कितनी नॉइज़ आ रही है। तो मैंने अपना CPU अभी ओपन कर लिया है, देख सकते हैं आप। ये वो फ़ैन है जिसके अंदर से ज़्यादा नॉइज़ आ रही है। डे में मैंने इसकी क्लीनिंग तो करी थी, बट कुछ इम्प्रूवमेंट दिख नहीं रही है मुझे ज़्यादा। तो अभी मैं जाली काटने वाला हूँ ताकि इसका जो एयर फ्लो है वो मेंटेन हो सके। तो मैंने इसकी जाली काट ली है अभी, देख सकते हैं आप। ये रही इसकी जाली। फिट करते हैं इसको, फिर टेस्ट करके देखते हैं क्या रिज़ल्ट है।